ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਸਲ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਸ ਪਾਸੇ ਤੋਰਦੇ ਆ। ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੀ ਪੁੱਛ ਰਹੇ, ਦੱਸੋ ਵੀ ਆਹ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ? ਹਜੇ ਸਵਾਲ ਤਿੱਖੇ ਹੋਣਗੇ, ਹੋਰ ਤਿੱਖੇ ਹੋਣਗੇ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਸਰਵੇ ਕੀਤਾ ਕਿ 300 ਯੂਨਿਟ ਕਿੰਨੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਜੋ ਖਪਤ ਕਰਦੇ ਨੇ, 400 ਯੂਨਿਟ ਕਿੰਨੇ ਨੇ, ਔਰ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਮੈਗਾਵਾਟ ਹੈ ਬਿਜਲੀ ਉਹ, ਔਰ ਉਹਦਾ ਪੈਸਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਊਗਾ? ਸਾਡੇ ਘਰ ਦਾ ਖਰਚ ਹੈਗਾ 150 ਰੁਪਇਆ, ਕਮਾਈ ਹੈ ਸਾਡੀ 95 ਰੁਪਏ, ਹੈ ਦਾਲ ਸਾਡੇ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ। ਅਸੀਂ ਕਹੀ ਜਾਂਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਚਿਕਨ ਵੀ ਖਵਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਮਟਨ ਵੀ ਖਵਾਵਾਂਗੇ, ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਣਗੇ ਪੈਸੇ? ਤਨਖਾਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਘੱਟ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਲੇਟ ਦਿੰਦੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੋਣਾ, ਉਹ ਤਨਖਾਹਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਵਾਅਦੇ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਲੋਕ ਮਾਲਕ ਨੇ, ਲੀਡਰ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਫੁੱਲਾਂ ਦੇ ਹਾਰ, ਨੋਟਾਂ ਦੇ ਹਾਰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਖੜ੍ਹੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਕਿਉਂ? ਇਹ ਖੜਨ ਸਾਡੇ ਮੂਹਰੇ, ਅਸੀਂ ਮਾਲਕ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਵੋਟ ਪਾ ਕੇ ਚੁਣਿਆ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਿਠਾਇਆ ਕੁਰਸੀ 'ਤੇ। ਸਵਾਗਤ ਪੰਜਾਬੀ ਨੈਸ਼ਨਲ ਟੀਵੀ ਦੇਖਦੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ, ਮੈਂ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਬਿਲਗਾ ਅਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਜੰਤਰ ਮੰਤਰ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਅਸੀਂ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿਸਾਨ ਸੰਸਦ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ। ਕਿਸਾਨ ਸੰਸਦ ਨੂੰ ਚੱਲਦੇ ਅੱਜ 10ਵਾਂ ਦਿਨ ਹੋ ਗਿਆ ਅਤੇ 10ਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨ ਸੰਸਦ ਨੇ ਆਪਣਾ ਜੋ ਛਾਪ ਛੱਡੀ ਆ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦਾ, ਮੀਡੀਆ ਦਾ ਧਿਆਨ ਵੀ ਨਾਲ ਖਿੱਚਿਆ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਲਾਕਾਰ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਾਥ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬਾਕੀ ਬਾਰਡਰਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਰਿਹਾ। ਅਮਤੋਜ ਮਾਨ ਜੀ ਜੁੜ ਚੁੱਕੇ, ਅਮਤੋਜ ਮਾਨ ਜੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੀਕ ਕੇ ਸਟੇਜਾਂ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਕਿਸਾਨੀ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜਿਆ ਅਤੇ ਕਿਸਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਪਹੁੰਚਾਈ ਆ। ਅਮਤੋਜ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਨਿੱਘਾ ਜੀ ਆ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਅਮਤੋਜ ਜੀ, ਗੱਲ ਆਪਾਂ ਮੋਟੇ ਲੈਵਲ ਦੀ ਕਰੀਏ ਵੀ 9 ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਅਤੇ 9 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਪਾਇਆ ਕੀ ਆ ਅਤੇ ਗੁਆਇਆ ਕੀ? ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਪਾਇਆ ਇਕੱਠ ਹੋਇਆ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਹੂੰਗਾ ਇਹ 3 ਬਿੱਲ ਤੇ MSP ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹੈ, ਬਟ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਪਾਸੇ ਤੋਰ ਲਿਆ। ਅਸਲ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਮੀਨ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਦੇ ਹੱਕਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋਵੋ, ਔਰ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਉਣਾ ਸਿੱਖ ਜਾਓ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ, ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵਿਟੀ ਜਨਰੇਟ ਹੋਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਓ ਜੇ ਇਕੱਲੇ ਬਿੱਲ ਨਹੀਂ, ਹੋਰ ਬੜਾ ਕੁਛ ਬਦਲੂਗਾ। ਅੱਜ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗ ਗਏ ਨਾ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ, ਹਰਿਆਣੇ 'ਚ ਉਤਰ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ। ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੀ ਪੁੱਛ ਰਹੇ, ਦੱਸੋ ਵੀ ਆਹ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੂਰੇ ਕੀਤੇ? ਹਜੇ ਸਵਾਲ ਤਿੱਖੇ ਹੋਣਗੇ, ਹੋਰ ਤਿੱਖੇ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੈ। ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚੋ, ਅਸੀਂ 70 ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਪਾਏ। ਜਦੋਂ ਵੋਟਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੀ ਅਸੀਂ ਲੜ ਪੈਂਦੇ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਲੜਦੇ ਪਤਾ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਆਹ ਲੀਡਰ ਮੈਂ ਲਿਆਊਂਗਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਆਹ ਮੈਂ ਲਿਆਊਂਗਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਲੜ ਰਹੇ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਆਉਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ। ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਆਉਣ ਦਿਓ, ਆਉਣ ਵੀ ਦਿਓ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿ ਯਾਰ ਜੋ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਜੋ ਤੁਹਾਡਾ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਜੋ ਨਵੇਂ ਵਾਅਦੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ, ਟੈਲ ਅਸ ਡਿਟੇਲ, ਪੈਸਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਊਗਾ, ਤੁਹਾਡੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਨੀਤੀ ਕੀ ਹੈ, ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਿਵੇਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੈ। ਕਿਸਾਨ ਸੰਸਦ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਵੇਲੇ ਬਰਾਬਰ ਭਾਰਤ ਦੀ ਸੰਸਦ ਦੇ ਪੈਰਲਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ। ਸਰਕਾਰ ਭਾਵੇਂ ਕਹੇ ਕਿ ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਅਸਰ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖਦੇ ਕਿ ਕਵਰ ਕਰਦੀਆਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ, ਜਾ ਕੇ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਤਾਂ ਮੋਦੀ ਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣਗੇ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇਖਦੇ? ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਹਾਸਾ ਆਉਂਦਾ ਜਦੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੇ ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਬਾਹਰ ਤਖਤੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਕਿਉਂ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ? ਇੱਕ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਟਰੈਕਟਰ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਕਿਉਂ ਆਇਆ? ਸੰਸਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਸ਼ੋਰ ਸ਼ਰਾਬਾ ਹੋਇਆ ਰਾਜ ਫਾਈਨਲੀ ਉਹ ਮੰਨੇ ਨੇ ਬਹਿਸ ਕਰਨਾ, ਜੇ ਇਹਦਾ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ? ਪ੍ਰਤੱਖ ਚੀਜ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਨਕਾਰੋ। ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਬਾਹਰ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਗਾ ਰਾਤ ਹੈ, ਬੇਵਕੂਫੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਅਸਰ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਅਸਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਅਸਰ ਤੋਂ ਹਿੱਲੇ ਪਏ ਨੇ। ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਖੜੋ, ਖੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬੋਲੋ ਬੋਲਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਬਸ ਮੰਨਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਰਹਿ ਗਈ, ਉਹ ਵੀ ਮੰਨ ਜਾਣਗੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚਿਰ। ਬਹੁਤ ਅਸਰ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਅਸਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਣਾਏ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਦੇਸ਼ ਕਦੇ ਵੀ ਲੀਡਰ ਨਹੀਂ ਸੁਧਾਰਦੇ, ਲੋਕ ਸੁਧਾਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੀਡਰ ਵੀ ਲੋਕਾਂ 'ਚੋਂ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਨੋ ਡਾਊਟ ਲੀਡਰ ਲੀਡ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੁੰਦਾ, ਬਟ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਸੁਧਰ ਜਾਈਏ, ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਲੀਡਰ ਵੀ ਸੁਧਰ ਜਾਣਗੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਸਵਾਦ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ, ਫਿਰ ਹਲਵਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਚੀਜ਼ ਬਣਾ ਕੇ ਦਊਗਾ। ਡਿਮਾਂਡ ਸਹੀ ਕਰਨੀ ਪਊਗੀ, ਫਿਰ ਸਪਲਾਈ ਵਧੀਆ ਹੋਊਗੀ। ਸਾਨੂੰ ਖੁਦ ਕਹਿਣਾ ਪੈਣਾ, ਆਹ ਸਾਡਾ ਲੀਡਰ ਆਇਆ, ਆਹ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਵਿਜ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਨਾ ਕਿ ਨਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬਰੀਕ ਗੱਲ ਹੈ, ਨਾਰਿਆਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ, ਵਿਜ਼ਨ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗਣਾ ਹੈ, ਔਰ ਵਿਜ਼ਨ ਵੀ ਲੌਜੀਕਲ, ਟੈਲ ਅਸ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਹੋਊਗਾ। ਅੱਜ ਹਰ ਬੰਦਾ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਮਾਈ ਕਿੱਥੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਰੈਵੀਨਿਊ ਕਿੱਥੋਂ ਜਨਰੇਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪੋਲਿਸੀਜ਼ ਕੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇਹ ਚੋਰ ਸੀ, ਮੰਨਿਆ ਚੋਰ ਸੀ, ਸਾਰੇ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ, ਚੋਰ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਖੱਡਾਂ ਖਾ ਲਈਆਂ, ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੀ ਸੈਂਡ ਦੀ ਪੋਲਿਸੀ ਕੀ ਹੈ।
ਤੁਸੀਂ ਆਨੇ ਠੇਕਿਆਂ 'ਚ ਚੋਰੀ ਹੁੰਦੀ, ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੀ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਦੀ ਪਾਲਿਸੀ ਕੀ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਰੈਵੀਨਿਊ ਵਧੂਗਾ ਔਰ ਕੀ ਕਰੋਗੇ ਤੁਸੀਂ। ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਨਾਅਰੇ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਬਾਅਦ 'ਚ ਉਹੀ ਚੋਰੀਆਂ, ਉਹੀ ਕਮਾਊ ਪੁੱਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਲੁੱਟਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਚੱਲ ਪਈ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਸੀ ਹੁਣ ਲੋਕ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ, ਸਮਝਾ ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝਾਵਾਂਗੇ। मैं थोड़े नाल सवाल एक जोड़ दिंदा, तुहानू माफ करना, तुहानू डिस्टर्ब कीता। सवाल यह आ कि आपां हुण पंजाब दी गल कर रही है कि 2022 दे विच इलैक्शन आ रही है, मेन वड्डियां पार्टियां तिन आ, कांग्रेस, अकाली दल ते आम आदमी पार्टी। एक चंडीगढ़ आउंदा मुखी तो आण के कहिंदा 300 यूनिट फ्री जी, तुहानू आ फ्री जी, जिन्हां तों कि लोकां नू बहुत वड्डी आस सी कि जिहड़ियां स्थापती पार्टियां पुराणियां चलदियां उहनां नालों कुछ नवां करके दे। आपां देखदे हां कि इह वी उहनां दे बहाव विच ही बहिंदे जांदे दिसदे आ। उस तो बाद दूजी पार्टी आँदी जी इस वेल सत्ता तो बहर आना, मतलब 300 दा 400 करी जाते हैं, तो जे 10 साल राज भी करके गए तो हूँ होर लोगों जो वादे दिखा रहे हैं, पर किसी वालों यही दसया जा रहा भी ये जो तुम्हें मुफ्त का देना है, असी मुफ्त कोहरे बना आ, असी ये पैसा जनरेट कितों करके लिया, चीज़ का यह चीज़ में तुम कि देख। बस आही गल, ये बच्चों वाली गलों ने, हजे एक पार्टी होर रही 500 करूगी करूँ, हरे कोई एक अद्धी होर आऊगी जो 600 कर दूगी। कारण की है कि इन्हां चो किसे ने भी यह सर्वे किया है कि 300 यूनिट किन्ने परिवार ने जो खपत करते हैं, 400 यूनिट किन्ने ने और वो किन्ने मैगावाट है बिजली, वह और वो पैसा कितों होगा। 50 तो 60 हज़ार रुपए के डेफिसिट च हैं, असं घाटे च हैं। जे मैं थोड़े राही दर्शकों समझाव कि साढ़े घर का खर्च हैगा 150 रुपया, कमाई है साड़ी 95 रुपए, हैं दाल साढ़े बनती नहीं, असी कई जने थोनू असी चिकन भी खवावे तो मटन भी खवावे, वह कितों आवगे पैसे, पैसे कितों आवगे, कितों आनगियाँ वो चीज़ा। ये मुर्गा खवाण की गल करते कि लोगों का मुर्गा बनाई जाए, मुर्गा बना ये लोग फिर जुमला है, बाद कह जुमला से सेंटर से नहीं होया, जुमला है, जुमला बन जाता बाद। सब तो वड्डी गल है, सानू पुछना चाहिए कि ये जिहड़ी बिजली है ये किन्ने तुसी दोगे और उहदा पैसा कित्थों आऊगा, सानू दसो सही प्रैक्टिकली। 12,000 करोड़ की सबसिडी असी एग्रीकल्चर ते दिने आ इलैक्ट्रिसिटी दी, ठीक है, 37,000 करोड़ दियां असी तनखावां दिने आ, तनखावां साढ़े कोले घट जांदियां, कई बार असी लेट दिने, थोनू भी पता होना है, वह तनखावां असी दे नहीं पाउंदे, तुसी होर वादे करी जाने हो, असी किन्ना दिने आ जी, फिर पता की करनगे, मैं थोनू दसदा की करनगे। अज हिमाचल च किन्नी मिलता है, 4.5 रुपए यूनिट है, है ना, इन्ने के करीब है, हरियाणे च 7 रुपए है, चंडीगढ़ च भी मतलब 5 तो थले है, पंजाब च 11 रुपए है, फिर कहेंगे जी 13 रुपए और वो 2 रुपए नू इधर एडजस्ट करेंगे। असी ऑलरेडी देश च सब तो महंगी बिजली बना रहे हैं ज बेच रहे हैं, इनू होर महंगा किया जाऊगा। असल गल नहीं कर रहे कि वो जिहड़े समझौते हुए सी वो किहड़े तहत हुए सी, जे असी गर्मी दे विच जदों साडी पर आवर कुछ 13,000 मेगावाट के करीब खपत है, उस सर्दी के जाके 3 तो 6 रह जाती है, असी उदों भी उन्होंने प्राइवेट कंपनियों तो उस रेट पर खरीदते हैं, कि उन्होंने घट नहीं कर सकते। तुसीं मॉडल तो दिओ, बिजली लियाओगे कितों, आऊगी कितों, पैसे कितों आउणगे, वो दसना नहीं। देखो एक गल मननी पेगी, सानू सानू नारियां पिछे नहीं प्रोग्रामा पिछे जाना पेगा, और ये जिहड़ा अंदोलन है ना, इस अंदोलन ने सानू ये सिखाता है, असी गल्लां करन लग गए हैं, चाहे गल्लां गलत होन चाहे सही होन, गल्लां तां करन लग गए फिर वो सही भी बन रहीआं ने। अज पिंडां च घेरन लग गए, शायद सवाल उन्ने तिखे नहीं हो जाणगे तिखे, असी राह तां तुरे, पहलां तां उलझाया होया सी, आ गईआं वोटां, दे दिओ पैसे, तहसीलदार दा काम, थानेदार दा काम सारे पासे रखो, सानू दसो पंजाब दा जां हरियाणे दा जां देश दा विजन की है, ये पैसे कित्थों आउणगे, साडी इनकम किवें वधूगी, हुण खेतीबाड़ी है, मैनू दसो पंजाब दे विच जां हरियाणे दे विच, ये खेती प्रधान सूबे ने, खेतीबाड़ी तो बिना तुसी कित्थों नौकरियां जनरेट कर लूंगे यार, थोड़े घर घर नौकरी है, सिर्फ उन्हूं वधाउण दी लोड़ है, वधाया किवें जावे, किते उहदी कोई पॉलिसी लैके आए नहीं, आ लैके आ गए ये बिल पढ़ लो तुसी, ऐं लगदा जिवें किसे कारपोरेट दे सीईओ ने जां चार्टर्ड अकाउंटेंट ने बैठ के बनाए होण, आ तरीका इन्हां दा। प्रॉब्लम की होंगी हूँ, कह रहे हैं जी ये व्यापारियों का नहीं किसान का है, मैंने ये दसो जो असेंशियल कमोडिटी बिल है अमेंडमेंट है वो कहा गया कि जमाखोरी बंद बंद, आ सरों का तेल किन्ने विक रहा हूँ 180, पिछले साल कि मतलब 90 या 80 से ना, किमें वध गया डबल,
क्योंकि एक खास बंदे ने वो खरीद लिया, उदा स्टॉक कर लिया, जमा खोली कर ली, भाव बढ़ गए। सेब भी 250 रुपए कह रहे, ये किवें विके? पहला उत्थे जाके 23 नहीं 25 रुपए देता वाह हिमाचल च जाके। जदों पर बेचारे छोटे जिहड़े मंडियां सी जां छोटे प्लेयर सी ओह पासे हो गए, नाल दी नाल आंदे जी 11 रुपए देवांगे 13 रुपए देवांगे, लैणा तां लै लो नहीं तां जाओ परे। हुण ओह जिहदा सेब खराब हो रहा दिओ नहीं, स्टॉक की क्षमता किहदे कोले है, पैसा होल्ड करन दी क्षमता किहदे कोले, किसान कोले थोड़ी बेचारे कोले, इन्हां कोले है। ये जिहड़ियां चीज़ां ये सानू समझनियां पैणगियां, और इस अंदोलन ने यह चीज़ सिखाई है, बस इहनूं अगे लिजाण दी लोड़ है। मैं लगता है जिहड़े सारे बंदे बैठे ने पिंड पिंड भी लैके जाणगे, शहर शहर भी लैके जाणगे, असीं बदलांगे, उधरले पासे नूं तुर पए हैं। मैं लगता दिस इज़ मैं कहूँगा अंदोलन की सब तो वड्डी प्राप्ति आ है। अगलियां प्राप्तियां तो हो ही जाणियां, ये बोनस जिवें आपां नूं ना मूल नालों व्याज वड्डा हो गया, सानू तो इहदा फायदा ज़्यादा है। बहुत वड्डी गल पंजाब दी तस्वीर बदलती देखते हो को 2022 लीडर नहीं बदल सकते, लोग बदल सकते हैं, और लोग समझदार हो गए ने, पुछन लग गए ने, लोगों ने बदलनी और लोग बदल रहे ने, पुछ रहे ने। हुण तुसीं वेखो जे भाजड़ पई फिरदी है ना, भाजड़ पई फिरदी है ना, पिंडां च नहीं वड़ रहे ना यार, किवें वड़ीए की गल करिए, लोगों नूं भालदे फिरदे ने। पहलां करदे सी सारा कुछ, ईमानदार बंदे भालदे फिरदे ने, समझदार बंदे भालदे फिरदे ने, जिन्हां नूं पॉलिसीज की समझ आ उन्हां नूं भालदे फिरदे ने। अज इन्हें ने मैं इतने भी कहा कि हमने बड़े ने साढ़े, इन्हों तिना बिलों के ना पुछ लो, ना दस जन टाक जो जी अगलिया कलोजिज तो दूर की गल रही, असी कि चुनते रहे हैं। हूँ असी पुछन लग गए भाई साडा जोड़ा चुनिया हो समझ रखे, सप्लाई तो डिमांड जी तुम गल कही सी, डिमांड चंकी सप्लाई वधिया होजू देश बदल जाएंगे, लोग बदलते हैं, और लोग बदलने तुर पे ने। जेकर संयुक्त मोर्चा कोई नहीं भी फैसला लेंदा भी असी इलैक्शन के नेड़े नहीं जाना, पर लोगों को कोई ना कोई सवाल तो देने पैणगे, लोगों को कोई मुद्दे तो देने पैणगे। बंदे जा रहे हैं, बंदे जा रहे हैं, एजेंडा होंदा है, एजेंडा देखो पार्टियां खड़ियां करने वाला मकसद नहीं होंदा, पार्टियां नूं एजेंडे ते लियाउणा मेन मकसद है, पार्टियां नूं एजेंडे ते लियावांगे। और ये अंदोलन उहदे च बहुत वड्डा रोल अहम अदा कर रहा है, और ये अंदोलन जितण तों बाद भी ऐ ही होगा। ये पॉजिटिविटी इत्थे नहीं रह जानी, आ बॉर्डर ते नहीं रह जानी, ये वापस जाऊगी पिंडां च शहरां च घरां च, और सुधार दोस्त किसी होर तो नहीं आप दे आप तो शुरू हुंदा है, असी बदलना शुरू करता है, असी इकट्ठे बह गए हैं, सिर जोड़ लिया, बस हुण वेंदे जाओ, चेंज ही चेंज आ, सब कुछ चेंज होगा। तो जी अंतम सवाल, कलाकार सारे पंजाब दे जां कह सकदे पंजाब नाल प्यार रखण वाले, खेती नाल प्यार रखण वालिआं ने सारिआं ने वख-वख बॉर्डरां ते अपनी हाजरी दित्ती, अमतोज मान का कि खास आया जिड़िया इनिया फैक्ट फिगर पता आ, हर एक चीज़ का ख्याल रखते कि किस तरह कानूनों के कोई ना कोई इस तरह भी सुधार हो सकते हैं। ये चेट कितों लगी? उत्ते ना बंदे जो थले आ रहे थे तो उत्ते डिपार्टमेंट वंडे जा रहे थे, एक कहता मैं किसान बनना, एक कहता मैं ऑफिसर बनना, एक कहता मैं जज बनना, कोई कुछ आंदा कोई कुछ आंदा, एक बंदा यार मैं सारा कुछ बनना है, उन्होंने ऐ करो इनू कलाकार बना के थले भेज दो, आपे सारे रोल करी जाऊगा। सो असी सानू सारा कुछ सीखना पैंदा, बोलना पैंदा, और सब तो वड्डी गल है इस देश नू इको चीज़ इकट्ठा कर सकती सी उसी खेती, क्योंकि एक खेती प्रधान देश है, ऋषि प्रधान देश है, 60% तक इतने किसानों नाल लोग जुड़े हुए ने, हर बंदा किसान का जां पुत है जां भरा है जां आप प्यो है ना, वो जिहड़े उस विषय नाल जुड़े हुए लोग हुंदे ने। जदों ये गल्लां चलदियां ने मैनू चलो पहलां पता सी, किसी नू नहीं पता सी, उन्हां नू हुण पता लग गया। जांदे जांदे नौजवान धीआं जिहड़ियां पंजाब दीआं इस वेले बहुत वड्डे पद्धर ते पढ़ाई दे विच अगे खेत्र च आ, ते नौजवान उन्हां नूं की कहना चाहुंदे? आपदा टैलेंट दा इस्तेमाल इस देश ते इस सूबे ते इस मिट्टी नूं वधाउण लई अगे करो। साडे जिहड़े पढ़ लिख के बाहर जा रहे ने ना, उहदा मैनूं नो डाउट उहनां दा कसूर नहीं गा, असीं सिस्टम ऐब जा करता है, बट साडे मुंडिआं दी वी प्रॉब्लम आ, असीं उत्थे जाके कुछ वी करदे आ, इत्थे कुछ वी नहीं करदे, आ फर्क है। और जे कोई गलत है, जे साडी इकोनमी वीक है, जे साडा रुपया वीक है, जिन्होंने किया हटा के बाहर मारो, वो कितने उत्तों तो नहीं उतरे, खत्म हो गई रजवाड़ा शाइया, खत्म होया सारा कुछ, बाहर ना मारो हटा के इन्हों, 60% हो यार। एक पिंड दे विच एक सरपंच अपने सामने बैठ के करप्शन करी जांदा हुंदा, गरंटा खाई जांदा हुंदा, क्यों नहीं सारा पिंड इकट्ठा हो गया कहिंदा दस ओए पैसे कित्थे गए है, पुछण दा हक है यार। लोग लोग मालक ने, लीडर नहीं, असीं इन्हां दे फुल्लां दे हार नोटां दे हार हाथ जोड़ के खड़े रहिंदे आ, क्यों ये खड़न साडे मूहरे, असी मालक हाँ, असी वोट पा के चुने, असी इन्हां नूं बिठाया कुर्सी ते, बस सोच दा फर्क है। कनेडा अमेरिका ये लोगों ने वड्डे किते ने, लीडरां ने नहीं। सो पहला सानू ये सोचना पऊगा, आपदे आप नूं वड्डा करना पऊगा,
आपकी सोच नूं वड्डा करना पऊगा, फिर सारा कुछ वड्डा हो जाऊगा, फिर बाहर भी नहीं जाणगे, इत्थे ही रहणगे और ये टैलेंट का इस्तेमाल इत्थे ही होगा। फिर गाने भी बदलणगे, फिल्मां भी बदलणगियां, राजनीति भी बदलूगी, सोच भी बदलूगी, सब कुछ इकट्ठा बदलूगा। तो जी बहुत बहुत धन्यवाद। ये सन अवतोष मान जी, उन्होंने दसिया कि लीडरां नूं बदल तो पहला, राजनीति तो बदल तों पहला सानू अपने आप नूं बदलना पऊगा। साडी बदली हुई सोच ही लीडर नूं बदलूगी, राजनीति नूं बदलूगी, तो देश नूं भी बदलूगी। बाहर नूं जाण वाले नौजवान भावें कि उत्थे जाके किसी तरह भी कम करन नूं तैयार हन, भारत में रह के जां अपने पंजाब में रह के जेकर वह इस तरह लगन नाल काम करन ते कामयाबियां इत्थे भी मिल सकदियां। तुसीं जुड़े रहो पंजाबी नैशनल टीवी दे नाल, उम्मीद तुहाडी कोशिश साडी जारी रहेगी।